नमस्कार। अभी हम हैंगिंग ब्रिज पे हैं और ये आप सुहाना सीन देख रहे हैं। पीछे वाटरफॉल माँ तुतला भवानी वाटरफॉल है, जो इस जगह को सबसे अनोखा और अद्भुत बनाता है। मोबाइल पे बार बार पानी आ जा रहा है, जिससे कैमरा में कुछ अलग सा चमक आ रहा है, लेकिन बहुत ही खूबसूरत ये जगह है सच में। ये देखिए चारों तरफ ऊंची ऊंची पर्वत है और इन पर्वतों से रात को जो बारिश हुई है ना, इसमें और तेज धारा गिरने लगा है पानी का, जो इस जगह को सबसे खूबसूरत और आकर्षक बनाता है।